माय नेम इज एरन और आप देख रहे हो एरन्स वंडरलैंड। आज मैं आपके लिए एक ऐसी टिप लेके आई हूँ जिन लोगों को पूरा देर रात नींद नहीं आती है, तो उनके लिए मैं आज 2 टिप्स लेके आई हूँ। तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहली टिप हमारी ये है कि हमारा जो पैर का अंगूठा होता है, जहाँ पे नेल पॉलिश लगाते हैं उसकी ऊपर वाली जगह पे आपको क्या करना है, एक रुई लीजिए, उसको वाम सरसों के तेल में डिप करिए और अपने नाखून के ऊपर वो जो है अच्छे से मसाज करिए। उसको मसाज करने के बाद आप 5 या फिर 10 मिनट तक लगातार कर सकते हैं। उससे आपको 7-8 घंटों की नींद आराम से आएगी। आप अगले दिन उसके बोलोगे वाह क्या नींद थी। और दूसरी टिप हमारी ये है कि हमारे जो पैर का तलवा होता है ना, उससे भी आप सरसों के तेल से आराम से तेज ऐसे उसकी मालिश कीजिए। वो हल्का हल्का सा गर्म होएगा, पैर आपको अच्छा लगेगा। तो आप ऐसे दोनों पैरों में करिए तो आपको बहुत अच्छा लगेगा। आप चैन की नींद ले सकते हैं। अगले दिन आप उठ के बोलोगे वाह मज़ा आ गया यार, बहुत अच्छी नींद आई कल। और आप बोलोगे ये भी कि पर मेरी आँख लगी कब थी। इन दोनों टिप्स को अगर आप ट्राई करके देखेंगे तो आप यही बोलेंगे अमेजिंग, मेरे को नींद कब आई, मैं तो सो ही नहीं पा रहा था, मैं तो सो ही नहीं पा रही थी। तो ये टिप सबसे बढ़िया है। दो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन बजाना मत भूलना, शेयर करिए और कमेंट करना बिल्कुल मत भूलना। और अगर आपको कोई और प्रॉब्लम है, जैसे कि आपकी आर्म में पेन होता है, हैंड में या फिर लेग्स में या किसी भी बॉडी पार्ट पे पेन होता है, तो आप मेरे को कांटेक्ट कर सकते हैं। आप कमेंट में लिख सकते हैं। तो थैंक यू गाइस।